हेलो माय फ्रेंड्स, आई होप आप सभी अच्छे होंगे। जय श्री राम। जैसे कि आप ये देख रहे हैं, मेन इंजन का गियर बॉक्स है जो ऊपर लेके जा रहे हैं। ये चैन लगानी पड़ती है, चैन ब्लॉक बोलते हैं इनको। ये हमारे रिगर हैं, ये ऊपर लेके जा रहे हैं जैसा कि आप देख रहे होंगे। ये रिपेयर होके आएगा, डॉक पे आता है तो मतलब सब इंजन बाहर जाते हैं और ड्राई डॉक से ही बाहर से वापस आते हैं रिपेयर करके। वो लग सकता है तो ठीक है, नहीं तो फिर जैसे नया वो भेजते हैं। जैसे आप देख रहे हैं सभी खुशी खुशी से काम कर रहे हैं। आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी दोस्तों।